फाइनली मिलते हैं यार। कैसे हैं दोस्तों, कैसे स्वागत है आपका मेरे चैनल में इंडिया का। कैसे पैशन टेस्ट प्रो और आप इसकी ईमेल की आवाज़ सुन सकते हैं। कैसे इसमें हम टाइमिंग चेंज इंस्टॉल करने वाले हैं और मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से टाइमिंग चेंज करेंगे। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले गाइस हम इसको मैग्नेट कवर को ओपन करेंगे और ऊपर के पैकेट कवर को भी ओपन करेंगे और उसके बाद गैस आपको आगे दिखाएंगे कि किस तरह से टाइम चेंज बदली करेंगे। तो गैस इसे कर लेते हैं ओपन। तो गैस हमने फाइनली इसे कर लिया है ओपन और आप देख सकते हैं ऊपर भी हमने ओपन कर लिया है। अब गैस इस मैग्नेट को हम बाहर निकालेंगे। गैस इसे निकालने के लिए आपको बहुत ही सिंपल तरीका है। गैस आप यहाँ पे हथौड़े एक साथ से धीरे धीरे ठोकें और ये ऑटोमेटिक अपने आप बाहर आ जाएगा। गैस बहुत ही इजी निकलता है। तो मैंने इसे ठोक दिया और मैं इसे आपको निकाल के दिखाता हूँ। तो फाइनली गैस ये हमारा मैग्नेट निकल चुका है। तो आप देख सकते हैं ये हमारा टाइम चेन है और ये रोलर है और इसके बाकी के सभी गियर्स हैं जो काफ़ी बुरी तरह से कट गए हैं। तो बस इस सब को हम करने वाले हैं चेंज और आपको दिखाएंगे किस तरह से चेंज किए। तो गैस आप देख सकते हैं इसकी क्या हालत हो गई है। सारे गियर्स कट चुके हैं और तो गैस हमने नया मंगा लिया है और आप देख सकते हैं कि हमने नया मंगाया है टाइमिंग चेन और उसके सारे गियर्स और ये टेंशनर का रबर है गाइस छोटा सा जिसके ऑयल पंप रॉड में लगता है। तो फाइनली गाइस एक बार आपको और दिखा देता हूँ। ये हमारा नया वाला है और वैसे हमारा पुराना वाला। अब गाइस इसे हम इंस्टॉल करते हैं। तो फाइनली गाइस हमने टाइमिंग चेन को इंस्टॉल कर दिया है और आपको टाइमिंग दिखा देता हूँ किस तरह से हमने मिलाया है। तो गैस इसे आप बिल्कुल बीचों बीच में रखें और यहाँ पे निशान को इसके ठीक सामने। तो गैस अब इसे हम फिट कर लेते हैं और स्टार्ट करके आपको दिखाते हैं। तो गैस अभी मैंने गाड़ी को स्टार्ट कर दिया और आप देख सकते हैं कि अभी आवाज़ बिल्कुल बंद है और बहुत ही स्मूथ आवाज़ है इसका। तो गैस आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आपका धन्यवाद गैस।